सर्दियों ने दे दी है दस्तक और बस कुछ ही दिनों में पारा धीरे धीरे गिरता चलेगा। ये उसी का असर है। आज इसीलिए मुझे लगा कि उपाय मैं स्ट्रॉन्ग अंकल से पूछ लूं, ऐसा ना हो कि इस सर्दियों में मेरी हालत ऐसी खराब हो जाए। वैसे आप सबकी बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनकी हालत ऐसी हो रही होगी, तो आज बस सर्दी के उपाय अच्छे अच्छे, टेस्टी टेस्टी, थोड़े से कड़वे भी हो सकते हैं, दवा समझ के सारे उपाय हमको करने पड़ेंगे। स्वागत है पवन जी आपका। राम राम, बहुत बहुत धन्यवाद। कैसे हैं आप? एकदम ठीक हूँ। मेरी खांसी का इलाज बताइए। शायद चाट लीजिए। और दूसरी चीज है खदीरा। खदीरा का प्रयोग कीजिए, बटी के रूप में भी आता है, उसको मुंह में चूसते रहिए। तीसरी चीज है कचूर, कचूर मुंह में रखिए, चूसते रहिए। चौथी चीज है मुलेठी। मुलेठी, अगर पेट भी आपका सर्दी से खराब हो रहा है, गला दोनों साथ साथ खराब हो रहे हैं, तो मुलेठी का क्वाथ बना लीजिए या मुलेठी खूब अच्छे से उबाल लीजिए और उस उबले हुए पानी को चाय की चुस्कियों की तरह से पीना शुरू करिए। केवल गला खराब है तो मुलेठी मुंह में रखिए और दिन में 3-4 बार चूस लीजिए। कितने सारे कुछ भी कर लीजिए, फटाफट ठीक हो जाएंगे। क्या बात है, हमारे डॉक्टर साहब तो एकदम फटाफट इतनी सारी दवाएं बता देते हैं, बढ़िया बढ़िया। पर मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं तो ठंडा पानी भी नहीं पीती हूँ और ज्यादा कुछ एसी वीसी में भी नहीं रहती हूँ, फिर इस तरह की प्रॉब्लम क्यों हो जाती है? और ये सबकी बात मैं कर रही हूँ, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो ठंडा पानी नहीं पीते लेकिन फिर भी उनको कफ रहती है, और विंटर सीजन में अक्सर उनका जो सिस्टम है ना, कोल्ड कफ बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। देखिए, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो हमारे शरीर में होती हैं लेकिन हमें पता नहीं होता है। हमारे शरीर के अंदर रोग होते हैं, उसको जब बाहरी पर्यावरण या वातावरण मिल जाता है तो वो रोग पनप जाते हैं, अन्यथा वो रोग सुप्त अवस्था में पड़े रहते हैं। जो स्वस्थ शरीर होते हैं, आप देखिएगा कि उनका इम्यूनिटी सिस्टम बहुत स्ट्रांग होता है, जिसकी वजह से उनके अंदर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शंस नहीं होते। ज्यादातर लोगों में यही किसी न किसी तरीके से इन्फेक्शन होता है, और इन्फेक्शन में सर्दी, गर्मी, बरसात मुख्य है। वाटर बॉर्न डिजीजेस सबसे ज्यादा होती हैं हिंदुस्तान के अंदर। तो कहीं भी कुछ चीजें मेरे अंदर ही होती हैं, बस वो कभी वैसा माहौल बाहर का मिलता है, वो निकल कर सामने आ जाती हैं। जैसे मैं ज्योतिषीय पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूं, चंद्र, शुक्र, शनि, इन तीन में कोई डिस्टर्बेंस है, या फिर शनि और बृहस्पति मिलकर इनके कॉम्बिनेशन से यदि कफ का निर्माण कर रहे हैं, तो बस जैसे ही वेदर चेंज होना शुरू होगा, जैसे ही सूर्य कमजोर होना शुरू होगा, खासतौर से कन्या के बाद जैसे जैसे सूर्य मकर तक जाएगा, इनकी स्थिति कमजोर होती चली जाएगी। और ये नहीं पिए ठंडा पानी, ना रहे एसी में, ना सर्दी गर्मी गर्मी सर्दी, सर्दी गर्मी गर्मी सर्दी, ऐसा दिन में जल्दी जल्दी नहीं भी करेंगे, बावजूद उसके इनको इन्फेक्शन पकड़ लेगा। इसीलिए प्रिवेंशन इज ऑलवेज बेटर देन क्योर, ये कहा जाता है। यानी आपको आपके शरीर की यदि प्रकृति मालूम है तो आप उसे बच के चलिए। तो वात कैसी है, पित्त कैसी है, कफ कैसी है, सबको कभी ना कभी बीमार पड़ते पड़ते ये अनुभव हो ही जाता है। तो यदि आपकी कफ प्रकृति है तो आप कुछ परहेज से रहिए, कुछ चीजें खाते रहिए, सब एकदम ठीक हो जाएगा। और लेकिन ये जरूरी है, चंद्र, शुक्र, बृहस्पति, शनि, इन 4 ग्रहों को प्रसन्न करके रखना पड़ेगा इस बार तो खास तौर से, क्योंकि शनि तुला में है। तो प्रसन्न करेंगे कैसे? कुछ ग्रह गोचर के हिसाब से उपाय, कुछ व्यावहारिक उपाय और कुछ हमारे किचन के उपाय, सब बताएंगे एस्ट्रो अंकल। लेकिन आने वाले दिन का हाल पहले बताएंगे। 29 अक्टूबर कैसा रहेगा, मंगलवार का दिन? मेष राशि, दिन आपके लिए ठीक है, लेकिन धन की स्थिति इस दिन थोड़ी सी कमजोर लग रही है, ध्यान रखिएगा। लेकिन किसी भी आप परेशानी में पड़ेंगे तो 2 चीजें इस दिन बहुत काम आएंगी, या तो आपके मित्र और या आपका एटीट्यूड, पॉजिटिव एटीट्यूड। इसलिए सकारात्मक सोच रखिएगा। मित्रों का सहयोग जरूरत पड़ने पर जरूर ले लीजिएगा, अच्छा होगा। शाम 7 से 9 विशेष समय, और इस दिन का आपका खास उपाय चावल का दान। वृषभ राशि, यह दिन थोड़ा खराब है। मन आपका बेहद कमजोर रहेगा और जल्दबाजी में आप कोई डिसीजन लेकर अपने लिए भविष्य के रास्ते बंद करेंगे, ध्यान रख कर चलिएगा। दोपहर में 3 बजे से 5 बजे तक रहेगा आपका विशेष समय, और इस दिन आपकी खूब तरक्की हो उसके लिए एक छोटा सा उपाय कीजिएगा। 5 फलों का दान सुबह सुबह किसी भी निर्धन व्यक्ति को भगवान का नाम लेके दे दीजिएगा। मिथुन राशि, बोल चाल से किसी का दिल जीतेंगे इस दिन आप, इसलिए अच्छा बोलिएगा। कोशिश कीजिएगा विद्वतापूर्ण बात इस दिन कहें, कुछ लोग प्रभावित होंगे और वो आपके आगे तक मदद करेंगे। दोपहर में 2 बजे से 4 बजे तक आपका विशेष समय, और इस दिन का आपका खास उपाय है गाय की सेवा।
दिन का खास उपाय तो आप करेंगे, लेकिन खास उपाय कीजिएगा आने वाले मौसम से बचने के लिए। जैसे कि एस्ट्रो अंकल ने बताया कि आपको, आप क्योंकि बार बार बीमार पड़ते हैं तो अपने शरीर के बारे में पता चल जाता है कि किस प्रवृत्ति के हैं आप, ग्रह गोचर के हिसाब से और आपके शरीर के हिसाब से उपाय हम जानेंगे एस्ट्रो अंकल से, ताकि हमें सर्दी न लगे और सर्दी हमें एकदम चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त रहे। जी, कितना बड़ा खजाना इस देश में रहा है घरेलू उपचारों का। अब पापाओं की मम्मियों ने बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें बताई। अच्छा, मम्मी की मम्मी ने भी बताई है। नानी माँ और दादी माँ के नुस्खे सब हैं। डोंट फॉरगेट द नानीज आल्सो। नाराज हो जाएंगी नानियाँ। हाँ, नहीं सही बात है, बहुत बढ़िया बढ़िया नुस्खे हैं। एक आप भी लिख लीजिए जरा। पूरे सर्दी में खासतौर से वो बच्चे जो बस मौसम बदला नहीं करते घूमते हैं, जिनको कई रुमाल एक दिन में चाहिए होते हैं, उनके लिए लिखिए फटाफट। काली मिर्च, छोटी पीपल ले लीजिएगा, पुराना गुड़ ले लीजिएगा, जरा सा अजवाइन का सत्व उसमें मिला लीजिएगा। इन तीनों चीजों को अच्छे से कूट लीजिएगा। और उसमें और एक चीज और बताता हूं, अनार का छिलका यदि आपको मिल जाए उसे सुखाकर, या अनार खरीद के सुखा लीजिएगा और अनार के छिलके को भी सुखाकर अच्छे से पीस के सब मिला लीजिएगा। गुड़ की वजह से ये सब चिपक जाएंगे आपस में और छोटी छोटी गोलियां बन जाएंगी। 3-4 गोलियां दिन में चूस लीजिएगा। टेस्टी भी बहुत है और आपको आसानी से सर्दी खांसी जुकाम नहीं होगा। और मार्च तक ये लगातार वो बच्चे करते रहे जिनको बहुत ज्यादा सर्दी खांसी जुकाम पकड़ लेता है और उनकी पढ़ाई तक इससे बाधित हो जाती है। वो लोग ये करें, 1-2 साल करने के बाद तो आपकी आदत ही खत्म हो जाएगी जल्दी जल्दी सर्दी खांसी नजली जुकाम से प्रभावित होने की। टेस्टी सा उपाय है। अब क्योंकि गुड़ मिला हुआ है तो सूर्य है तो अच्छा रहेगा ही आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं, सवाल लेते हैं। दीप्ति का सवाल आया मुंबई से। ये अपने नेफ्यू के बारे में पूछना चाहती हैं और कह रही हैं कि डिटेल्स डिस्क्लोज मत कीजिएगा। कोई बात नहीं, हम सीधा सवाल पर आ जाते हैं। 11th स्टैंडर्ड साइंस स्ट्रीम से इसने पास किया है और उसके बाद 12th में कॉमर्स ले लिया जिसमें 60% मार्क्स आए हैं। बीकॉम में अभी इन्होंने पढ़ाई शुरू की है। जानना चाहती है सीए एंट्रेंस के लिए क्या ये लाइन इनकी ठीक रहेगी या फिर नहीं, और कुछ उपाय भी जो कि आप बताना चाहें इनको। डिटेल्स इन्होंने कहा डिस्क्लोज मत कीजिएगा। जी हाँ, कुंडली तो ठीक है। मेरे ख्याल से सीए का एग्जाम इन्हें जरूर दिलवाना चाहिए, प्रभु जरूर मदद करेंगे। समस्या सिर्फ एक आएगी, इधर एंट्रेंस तो इनका क्लियर हो जाएगा, उसके बाद इनका सीए विधिवत शुरू भी हो जाएगा। 1 साल पढ़ने के बाद इनका मन विचलित होगा, उसको रोकने के उपाय मैं बताता हूं। लेकिन यदि मन बहुत विचलित हो, सीएस करा दीजिएगा तुरंत, वेट मत कीजिएगा। बाकी कुंडली अच्छी है, सीए हो सकता है। मन का विचलन रोकने के लिए इनको बहुत अच्छे क्वालिटी का एक मोती पहना के रखिएगा। 7 से 8 रत्ती का मोती चांदी की अंगूठी में ये पहने और साथ ही साथ कैल्शियम नियमित रूप से खाते रहें और चांदी के गिलास में जल पिया करें। ये उपाय बस इनको करा दीजिए, प्रभु ने चाहा सब फटाफट होता चला जाएगा। अच्छी कुंडली है, बच्चा अच्छा सेटल होगा। आगे बढ़ते हैं। कर्क सिंह कन्या, आने वाला दिन कैसा रहेगा? मंगलवार का दिन कितना मंगल होगा इनको? कर्क राशि, भाषा पर बहुत नियंत्रण रख के चलें क्योंकि इस दिन भाषा की मदद से आपको खूब प्रतिष्ठा मिल सकती है और धन भी मिल सकता है। लेकिन अगर ध्यान नहीं रखा तो उसी की वजह से कोई आपसे नाराज भी हो सकता है। शाम को 7 बजे से 9 बजे तक आपका विशेष समय रहेगा और इस दिन आपकी खूब तरक्की हो उसके लिए आप सफेद वस्त्र में मिश्री रखकर किसी बच्चे को जरूर दें। सिंह राशि, धन और प्रतिष्ठा की स्थिति इस दिन बेहतर है। पिता से संबंध आपके मजबूत होंगे, लेकिन पिता की सेहत का ख्याल आप जरूर रखिएगा। सुबह 10 से 12 विशेष समय है। इस दिन खूब तरक्की हो सकती है और बहुत अच्छे से आपकी पढ़ाई भी होगी। इसके लिए आपको क्या करना है, थोड़ी देर गायत्री का जप करना है, उसके बाद अपने काम पर लगिएगा। देखिएगा आप प्रोफेशनल लाइफ में भी अच्छे रहेंगे और आप एक विद्यार्थी के रूप में भी इस दिन बहुत अच्छा कर पाएंगे। कन्या राशि, भावनाओं पर नियंत्रण रखिएगा, नहीं तो किसी को गुस्से में आकर कुछ ऐसा बोल सकते हैं कि उससे आपको समस्या हो जाए। घर में बड़े भाई बहनों से झगड़ा ना हो, इस बात का खास ध्यान रखिएगा। यात्रा पर जाएं तो धन बहुत संभाल के रखें। शाम 6 से 8 विशेष समय और इस दिन का आपका बहुत ही खास उपाय है 5 फलों का दान। और हमारी आज के अचूक उपाय की, और बहुत अजीब सा अचूक उपाय है। आपका निवास स्थान अगर जेल के करीब है, क्या करना चाहिए ऐसे में? लेकिन इसका कोई नेगेटिव असर भी होता है, ये भी मैं आपसे जानना चाहूंगी क्योंकि आप पहली बार बता रहे हैं। जी हाँ, इसका नेगेटिव असर होता है। इसलिए यदि आपके घर के बहुत पास में यदि जेल है
तो आप एक काम क्या कीजिए, पूरे जीवन महीने के एक शनिवार तक, जब तक वहां रहते हैं तब तक, महीने के एक शनिवार आप पानी वाला नारियल भैरव बाबा को अर्पित कर दिया कीजिए। या फिर अगर वो मंदिर नहीं है भैरव बाबा का, तो पानी वाला नारियल आप पीपल के वृक्ष के नीचे रख दीजिए और उसके बाद फोड़कर उसको लोगों को खिला दीजिए, स्वयं भी उसका सेवन कर सकते हैं। आज हम सारे व्यूअर्स को, सारे बच्चों को एंड एस्ट्रो अंकल ऑफ कोर्स मुझे भी सर्दी से बचा रहे हैं। कफ प्रवृत्ति है, अगर आपकी ग्रह गोचर क्या आपको संकेत दे रहा है कि आपको सर्दियों में क्या कुछ उपाय करने हैं ताकि एकदम चुस्त दुरुस्त तंदुरुस्त रहें, जानते हैं एस्ट्रो अंकल से। जी, एक चीज मैं बहुत खास कहना चाहूंगा, जैसे जैसे सर्दी बढ़ती जाएगी, पानी ठंडा होता जाएगा और हम लोग आलस्य करते हैं हाथ धोने में, ठंड लगती है, ऐसा करते हैं ना, तो ऐसे में क्या करें, जरूर हाथ धोएं। बेशक गुनगुने पानी का इस्तेमाल करें, लेकिन हाथ जरूर धोएं। देखिए, बहुत सारे बैक्टीरिया सर्दियों में या जब हवा ठंडी हो जाती है उसमें एक्टिव हो जाते हैं, नीचे बैठ जाते हैं, धूल मिट्टी भी नीचे बैठ जाती है, हाथ पर जल्दी गंदे होकर कुछ संक्रमण फैला सकते हैं। इसलिए खूब अच्छे से हाथ को डिसइंफेक्ट करें और फिर भोजन इत्यादि करें, आप बहुत बहुत अच्छे से रहेंगे। एक चीज और, अंजीर का सेवन बहुत लाभ देता है। 1 अखरोट, 1 अंजीर और 5 बादाम अच्छे से घोंट लीजिए, दूध में डालिए, खूब अच्छे से दूध को पकाइए, फिर उसमें चीनी मत डालिएगा, यदि मीठे की इच्छा है तो शहद से मीठा कीजिएगा, और उसके बाद सिप लेकर दूध पीजिए और इस घोल को अंदर इसे खा लीजिए। टेस्ट बढ़ाना है तो किशमिश डाल लीजिए, उससे थोड़ा मीठापन भी आ जाएगा। आप सर्दी से बचे रहेंगे, शरीर में सर्दी के संक्रमण से बचने की ताकत भी आपके आनी शुरू हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं आने वाले दिन की तुला वृश्चिक धनु राशि के बारे में। बताएंगे आपको कि दिन की प्लानिंग आपको कैसे करनी है ताकि मंगलवार का दिन आपके लिए हो मंगल मंगल। जी, तुला राशि, दिन आपके लिए अच्छा है, फाइनेंशियली आप अच्छे रहेंगे, बड़े भाई बहनों की आपको मदद मिलेगी, लेकिन अपने द्वारा लिए गए डिसीजन गलत हो सकते हैं, इसलिए थोड़ा केयरफुल रहें। यदि इस पूरे दिन को आपने बहुत अच्छे से बिताना है तो एक छोटा सा उपाय करना होगा, इस दिन कुछ नमकीन छोटी बड़ी बच्चों में जरूर बांटें। वृश्चिक राशि, यदि आपके अंदर क्रिएटिविटी है, टैलेंट है और आप लोगों से अच्छे से बात कर रहे हैं इस दिन, तो आपको जरूर लाभ होगा, चाहे आप विद्यार्थी हैं चाहे प्रोफेशनल हैं। सुबह 10 से 12 विशेष समय, यह दिन बहुत सार्थक हो, उसके लिए क्या कीजिएगा, जो भी आपका टैलेंट हो उसे दर्शाइएगा, लोगों से बात जरूर कीजिएगा। नौकरी और प्रमोशन के लिए भी इस दिन आप लोगों से बात जरूर कीजिएगा और पका हुआ भोजन दान कीजिएगा। धनु राशि, भाग्य पक्ष आपका मजबूत है, इसलिए आगे बढ़े कार्य करें, अच्छी प्रशंसा आपको मिल रही है। हाँ, एकाग्रता थोड़ी सी कम जरूर रहेगी। सुबह 10 से 12 विशेष समय, इस दिन का आपका खास उपाय है कुत्तों की सेवा। कुछ और उपाय हम जान लेते हैं एस्ट्रो अंकल से ताकि सर्दी के मौसम में हम ये करें और हमें ठंड ना लगे। क्या करना चाहिए? और अदरक ले लीजिए, इतनी 20-25 काली मिर्च ले लीजिए और पुराना गुड़ ले लीजिए। इन तीनों को खूब अच्छे से दरदरा कूट लीजिए और 1 गिलास पानी में खूब उबालना शुरू कीजिए। खूब उबालिए, जब वो आधा गिलास रह जाए तो छान कर पी लीजिए। जितना गर्म आप पी सकते हैं उतना ही गर्म पीजिए। ऐसा करिए तो सही, धीरे धीरे देखेंगे कि सर्दी लग ही नहीं रही। हम सर्दी में घूम रहे हैं, सर्दी लग ही नहीं रही। और यदि आप इसे लंबे समय तक करेंगे तो वो बच्चे जिन्हें बहुत जल्दी कोल्ड इन्फेक्शन जगड़ता है, धीरे धीरे वो भी भागना शुरू हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, सवाल लेते हैं। सवाल हमारे पास कोल्हापुर महाराष्ट्र से आया, डिटेल्स नोट कीजिए। 1 जून 1990 डेट ऑफ बर्थ है, 11:40 शाम के, और प्लेस है कोल्हापुर महाराष्ट्र। फर्स्ट ऑफ ऑल, आई एम अ बिग फैन ऑफ यू एंड योर शो। अब यू में पता नहीं मेरे लिए लिखा है आपके लिए, मुझे लगा नहीं आप ही के लिए लिखा है। मान के चलिए आप ही के लिए लिखा है। थैंक यू सो मच। चलिए सवाल अब हम लेते हैं कि आईटी बिजनेस में है, बहुत ज्यादा स्ट्रेस रहता है। पिछले कुछ समय से ऐसा हो रहा है कि जिस सक्सेस की तरफ भागते हैं मिल जाती है, लेकिन वो बहुत ही जल्द छूट जाती है। और इन्होंने लिखा है कि मैं भी हार मानने वालों में से नहीं हूं और मैं वापस से उसके पीछे दौड़ता हूं और फिर लेकर ही छोड़ता हूं। सवाल यह है कि ऐसा होता क्यों है कि सक्सेस आती है और चली जाती है? इसका उपाय बताइए। बहुत बढ़िया, यही तो जिद चाहिए।
अरे भगवान भी जिद्दी व्यक्ति जो होता है ना, जो सकारात्मक जिद करता है, फिर उसकी कुंडली को ठीक कर देते हैं। अब देखिए, आपकी कुंडली श्रापित कुंडली है, अन्य कोई व्यक्ति होता, जैसे मैं अक्सर बच्चों से कहता हूं ना, हिम्मत तो करो, जिद तो करो, भगवान की तरफ भागो चरण पकड़ने के लिए। ऐसा नहीं है उनका दल नहीं पसीजेगा। अब आपने हिम्मत करी तो ये जो श्राप है आपकी कुंडली का, इसे भी आप कंट्रोल कर लेते हैं, नहीं कर लेते हैं। ठीक है, दुख कष्ट तो मिलेगा ही मिलेगा, संचित पाप कर्म है तो उसका तो आपको दुख कष्ट मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन सफलता भी तो मिल रही है। आपको क्या करना है, पूरे जीवन बीमार व्यक्तियों की और कुछ रोगियों की सेवा जरूर कीजिएगा। ये एक उपाय बता रहा हूं, यही कुछ गलतियां थी पूर्व जन्म में जिसको इस साल भोग रहे हैं। ये करना शुरू करिए, वो धीरे धीरे भोग कटते चले जाएंगे और आप तरक्की करेंगे। फिर ऐसा होना कम होता चला जाएगा। सोमवार के दिन जल जरूर वितरित किया कीजिए, किसी भी रूप में बांटा कीजिए, लेकिन ये उपाय भी कभी कभी करते रहा कीजिए। देखिए, जिंदगी गाड़ी कब स्मूथली निकल जाएगी पता भी नहीं चलेगा, आप काफी अच्छी पोजीशन पे पहुंचेंगे। बस यही तो चाहिए, जिंदगी की गाड़ी अच्छे से चलती रहनी चाहिए, मजा आना चाहिए। और आप जैसे टफ इंसान तो जिंदगी की गाड़ी को कैसे चलाना है बहुत अच्छे से जानते हैं। आगे बढ़ते हैं हम, आखिरी 3 राशियां आने वाला दिन जी। मकर राशि, यह थोड़ा सा बदलाव का समय है, इसको बहुत अच्छे से गुजारिएगा। आपको अपॉर्चुनिटी कोई मिल सकती है, घर में भी आपको आनंद आएगा, लेकिन अगर आपको कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो डिसीजन इस दिन मत लीजिएगा, बस इतना सा ध्यान रखें। बाकी दिन बहुत अच्छा है, पढ़ाई लिखाई के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा, लोगों से मिलने मिलाने के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा, परिवार में भी मेल मिलाप होगा। शाम 7 से 9 विशेष समय और इस दिन का खास उपाय है दूध का दान। कुंभ राशि, यह दिन आपके लिए थोड़ा ध्यान से चलने वाला है। पार्टनरशिप में कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, प्रेम संबंधों में कुछ दिक्कत हो सकती है, स्वास्थ्य को लेकर भी थोड़ा अलर्ट रहिएगा। सुबह 10 से 12 आपका विशेष समय। इस दिन आपकी खूब तरक्की हो, उसके लिए क्या करें, महामृत्युंजय मंत्र का 11 बार सुबह सुबह जप कर लीजिए, भगवान शिव को याद कीजिए और काम पर चलिए, कुछ नहीं होगा। मीन राशि, अपनी वाणी पर बहुत नियंत्रण रख के चलेंगे तभी लाभ होगा। बाकी कुल मिला के वक्त ठीक है। सुबह 10 से 12 विशेष समय। इस दिन आपकी तरक्की का खास सूत्र है, किसी को अपना दुश्मन मत बनाइएगा और साथ ही साथ लाल वस्त्र में कुछ बताशे रखकर कुछ गरीब बच्चों में जरूर सुबह सुबह बांट दीजिएगा, सब अच्छा होगा। और अब वो दिन आ गए जब आपको केक काटना है और ढेर सारी बधाइयां लेनी है और बहुत सारे तोहफे भी मिलेंगे, लेकिन साल कैसा रहेगा ये तोहफा आपको देंगे एस्ट्रो अंकल। जन्मदिन की बहुत बहुत बधाइयां। फरवरी के बाद से आपका बहुत अच्छा समय शुरू होगा। फरवरी के बाद से लेके अगली बर्थडे तक आने तक आपके पास अच्छे अचीवमेंट्स होंगे। दुख होगा, कुछ चीजें खोने का या कुछ चीजें बंद होने का या कुछ चीजें बदलने का दुख जरूर होगा, लेकिन फिर भी अचीवमेंट जरूर होगा। आगे बढ़िए, काम कीजिए, जिंदगी में कुछ अच्छा नया होने वाला है। पूरे 12 महीने का एक छोटा सा उपाय बता रहा हूँ। एक चांदी की ठोस गोली माता जी के हाथ से अपने गले में धारण करें, या सफेद धागे में या चांदी की चेन में, तो वो जरूर आप पर कृपा बरसाएंगे। ऑल द बेस्ट। ऑल द बेस्ट एंड मेनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे। और कुछ जानना है, लिखे डिटेल्स ईमेल कर दीजिए tezastroncal@aajtak.com पर। SMS कर सकते हैं डिटेल्स के साथ 52424 पर SMS कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। भाई सर्दी का मौसम आ रहा है, टेक केयर। मिलेंगे कल 23 पर।